राग छाया नट। राग छाया नट की उत्पत्ति कल्याण थाट से हुई है। इस राग में दोनों मध्यम अर्थात शुद्धम और तीव्रम प्रयोग किए जाते हैं। तीव्रम केवल इसके आरोह में प्रयोग किया जाता है, परंतु शुद्धम आरोह और अवरोह दोनों में प्रयोग किया जाता है। इसके आरोह और अवरोह में निषाद और गंधार यानी नी और ग के वक्र प्रयोग होते हैं। इसके अवरोह में विवादी स्वर के रूप में कोमल निषाद यानी कोमल नी का प्रयोग किया जाता है। इस राग के आरोह और अवरोह में सात सात स्वरों के प्रयोग होने के कारण इस राग की जाति संपूर्ण संपूर्ण है। इसका वादी स्वर पंचम यानी प और संवादी स्वर षडज यानी स है। इस राग का गायन समय रात्रि का प्रथम प्रहर है। राग छाया नट के आरोह अवरोह और पकड़ इस प्रकार हैं। सबसे पहले सुनिए आरोह। और अब प्रस्तुत है अवरोह। इस राग की पकड़ इस प्रकार है। अब प्रस्तुत है राग छाया नट की स्वर मालिका जो तीन ताल मध्य लय में निबद्ध है। इसमें 16 मात्राएं होती हैं। पहले प्रस्तुत है इस राग की स्वर मालिका की स्थाई। सा सा धा पा रे गा गा मा पा मा गा मा रे सा रे सा अब प्रस्तुत है इस स्वर मालिका का अंतरा। प सा सा रे सा धा सा रे सा सा धा प प सा सा रे सा धा सा रे सा सा धा प प रे सा धा प रे गा गा मा पा मा गा मा रे सा पा रे सा धा पा रे गा गा मा पा मा गा मा रे सा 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 धा पा रे गा गा मा पा मा गा मा रे सा
अभी आपने सुनी राग छाया नट की स्वर मालिका। अब सुनिए इसी स्वर मालिका पर आधारित एक रचना, बोल हैं हम हैं भारत के रखवाले। पहले प्रस्तुत है इसकी स्थाई। अब प्रस्तुत है इस रचना का अंतरा। प्राणों को न्योछावर करके, प्राणों को न्योछावर करके, झंडा ऊंचा रखने झंडा ऊंचा रखने वाले। हम हैं भारत के रखवाले, हम हैं भारत के। अभी आपने सुनी राग छाया नट की स्वर मालिका, साथ ही सुनी इस स्वर मालिका पर आधारित रचना। परियोजना, परिकल्पना एवं मार्गदर्शन प्रोफेसर पी के भट्टाचार्य, अनुसंधान इंद्रदेव प्रसाद, काव्य रचना रमापति शुक्ल एवं प्रभुदयाल खट्टर, विषय परामर्श, संगीत एवं गायन हरभजन सिंह, उमा गर्ग, राकेश पंडित और कुमार मुखर्जी, तबला वादन जगदीश कुमार और सुखमय, तानपुरा वादन शेर सिंह, ध्वनिंकन सतीश लाड़े और दीपक पांडे, सह निर्माण दाऊदयाल चतुर्वेदी, निर्माण अजीत होरो, रमेश रानी शर्मा और वंदना अरिमर्दन, तथा विषय समन्वय, निवेदन एवं कार्यक्रम निर्देशन प्रभुदयाल खट्टर।